हेलो गाइस, मेरा नाम है मुकेश और आज हमारे पास है ये दो बाइक जो कि बजाज की तरफ से आता है। ये 150 सेगमेंट का आता है और ये है हीरो का ग्लैमर जो कि 125 सीसी का आता है। ठीक है दोस्तों, तो आज इन्हीं दोनों के साथ हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। इन दोनों बाइक का जो है हम लोग साउंड क्वालिटी देखेंगे, किस तरह का साउंड ये दोनों गाड़ी देता है। तो आज की इस वीडियो में यही एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। तो इस एक्सपेरिमेंट को देखने के बाद आप कर लेना चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो। अब वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो अपने वीडियो को हम शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोग बता दूँ कि यह मेरा वीडियो बहुत दिन लेट आ रहा है क्योंकि हम लोग थोड़ा बीमार पड़ गए थे, इस कारण से वीडियो नहीं बना पा रहे थे। लेकिन अब रेगुलर आप लोगों को वीडियो देखने के लिए मिलेगा, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो फटाफट से हम अपने इस एक्सपेरिमेंट वीडियो को शुरू करते हैं। तो फाइनली दोस्तों हम सबसे पहले इस बजाज पल्सर का साउंड क्वालिटी चेक करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हम फटाफट से इसको पहले कर लेते हैं स्टार्ट। उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं किस तरह का ये साउंड हम लोगों को सुनने के लिए देता है यह बजाज का 150 सेगमेंट का ये पल्सर। ठीक है दोस्तों, तो हम फटाफट से यहाँ पे इसको ऑन कर लेते हैं और उसके बाद स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को सुनाते हैं इसका साउंड क्वालिटी किस तरह का आता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हमने इसको कर लिया ऑन। और इसको हम कर लेते हैं यहाँ से स्टार्ट। ओह माय गॉड, देख सकते हैं दोस्तों इस तरह का साउंड आप लोगों को देखने को मिल रहा है। हम इस माइक को आप लोगों को जो है साइलेंसर के पास दे करके उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं किस तरह का साउंड आप लोगों को सुनने के लिए ये बजाज पल्सर देता है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हम यहाँ पे इस माइक को कर देते हैं। दोस्तों क्या ही सीन देखने, क्या ही आवाज़ देखने को मिल रहा है इस बाइक का। दोस्तों बहुत ही कूल साउंड आ रहा है दोस्तों, बहुत ही यूनिक सा साउंड इसका सुनने को मिल रहा है दोस्तों। जब ये गाड़ी स्टार्ट रहता है ना, इसको अगर एक्सीलेटर नहीं दबाते हैं तब इसका साउंड सुनने में बहुत ही कूल लगता है। देख सकते हैं दोस्तों, आप ये एक्सीलेटर अगर नहीं दे रहे हैं तो इस तरह का साउंड देखने को मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं मैंने अब इसका साउंड क्वालिटी आप लोगों को दिखा दिया। अब हम इस ग्लैमर का साउंड क्वालिटी दिखाते हैं और आप लोग बताना कि इस दोनों का साउंड क्वालिटी में कौन विनर होता है, ये कमेंट में जरूर बताना। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब इसका तो हो गया, अब करते हैं ग्लैमर का। तो फाइनली दोस्तों अब हम इस ग्लैमर गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो इस तरह से हम इसको कर लेते हैं ऑन करने के बाद अब इसमें देंगे सेल्फ और उसके बाद हो जाएगा मेरा गाड़ी स्टार्ट। तो हम इस तरह से इसको स्टार्ट कर लेते हैं। ओह माय गॉड, अब आप लोग दोस्तों सुन सकते हैं इस ग्लैमर का साउंड क्वालिटी किस तरह का है। तो हम इसको यहाँ आप लोगों को साइलेंसर के नज़दीक देकर माइक को दे करके देखते हैं और आप लोगों को सुनाते हैं साउंड अच्छी क्वालिटी में आएगा। ठीक है दोस्तों आप लोगों ने सुना किस तरह का इस ग्लैमर का साउंड क्वालिटी है और उस बजाज 150 का साउंड क्वालिटी था। आप लोग दोनों का बता सकते हैं कौन विनर है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों
चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फेसबुक को देख रहे हैं तो फॉलो, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आपके मन में भी कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट जैसे आइडिया आता है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताना, हम उस पर भी एक्सपेरिमेंट करने का कोशिश ज़रूर करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।